इस पॉडकास्ट से तुहाडा स्वागत ते मैं तुहाडा अपना शायर यार। अज दे इस प्रोग्राम तुसी सुनोगे प्रसिद्ध मराठी कहानी कुबजां। उसका असल नाम से वेनू, पर असी सारा टब्बर उसनू कुबजां कह के बुलाउंदे हुंदे सां, ते ओ भी अग्गों सुभाविक तौर ते हाँ कह दिंदी हुंदी सी। 12 वरे पहलां जद कुबजां दा जन्म होया तां ओ असां सब भैण भरावां नालों काली होवेगी, पर मेरी मां नूं ओ होर भी कुरूप जापदी सी। इसका कारण यह है कि जिस दिन कुबजां दा जन्म होया उस दिन मेरा सका मामा प्लेग नाल चढ़ाई कर गया सी। मेरी मां कहिंदी हुंदी सी, ਇਹ ਚੁੜੇਲ ਤਾਂ ਜੰਮਣ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣ ਲੱਗੀ ਸੀ। ਵੇਨੂੰ ਅਰਥਾਤ ਕੁਬਜਾਂ ਵੀ ਮੇਰੀ ਅਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਤਿੰਨਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਸਕੀ ਭੈਣ ਹੀ ਸੀ, ਪਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਤਿੰਨੇ ਭੈਣਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਦੀਆਂ ਸਨ। ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿ ਉਹ ਤਿੰਨੇ ਸੋਹਣੀਆਂ ਅਤੇ ਇਹ ਕਸੋਹਣੀ ਸੀ। ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕਾਰਨ ਵਿਚਾਰੀ ਵੇਨੂੰ ਰੋਜ਼ 5-6 ਵਾਰ ਰੋਂਦੀ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਛੁੱਟ ਉਹ ਦਿਨ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰ ਰੁੱਸਦੀ ਵੀ, ਪਰ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਉਸ ਨੂੰ ਮਨਾਇਆ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਆਪੇ ਰੋ ਧੋ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਦਿਲ ਦਾ ਗਵਾਰ ਕੱਢਣ ਲਈ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਸਾਂਗਾਂ ਲਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ। ਅੱਜ ਅਸਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾਵਤ ਤੇ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਸੱਦਾ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਟੱਬਰ ਨੂੰ ਆਇਆ ਸੀ, ਪਰ ਵਿਚਾਰੀ ਕੁਬਜਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਜਾਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਸਨ, ਤੇ ਮੈਂ ਇਕਲਵੰਜੇ ਖਲੋਤਾ ਆਪਣੇ ਰੁਮਾਲ ਤੈਅ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲ ਤੱਕ ਰਿਹਾ ਸਾਂ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਕੁਬਜਾਂ ਪੀਂ ਪੀਂ ਤੇ ਬੇਸੁਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੱਢਦੀ ਹੋਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੀ। ਉਸਦੇ ਪੈਰ ਚਿੱਕੜ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਸਨ ਅਤੇ ਉਸਦੀ ਮੈਲੀ ਕੁਚੈਲੀ ਘੱਗਰੀ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਛਿੱਟਾਂ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੀਆਂ ਸਨ। ਜਿਹੜੀ ਉਸਨੇ ਕੁੜਤੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸਦਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਬਟਨ ਮੀਟਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਉਸਦਾ ਢਿੱਡ ਦਾ ਕੁਝ ਹਿੱਸਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਉਹ ਪਿੱਪਲ ਦੇ ਪੱਤਿਆਂ ਦੀ ਪੀਪਣੀ ਬਣਾ ਕੇ ਵਜਾਉਣ ਡਈ ਹੋਈ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੀ ਪੀ ਪੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੜੀ ਭੈੜੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਸੀ। ਦਾਵਤ ਤੇ ਜਾਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਵੇਖ ਕੇ ਕੁਬਜਾਂ ਨੇ ਪੀਪਣੀ ਵਜਾਉਣੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੀ, ਕਿੱਥੇ ਚੱਲਿਓ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ? ਤੇ ਜਦ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਉੱਤਰ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਉਹ ਜਿੱਦ ਪੈ ਗਈ, ਮੈਂ ਵੀ ਚੱਲਾਂਗੀ, ਤੇ ਕੱਪੜੇ ਬਦਲਣ ਲਈ ਉਹ ਹਫੜਾ ਦਫੜੀ ਮਚਾਉਣ ਲੱਗੀ। ਇਸ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਉਸਦਾ ਪੈਰ ਮਾਂ ਦੇ ਰੇਸ਼ਮੀ ਭੋਛਣ ਉੱਤੇ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਜਿਉਂ ਹੀ ਮਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਭੋਛਣ ਤੇ ਪਈ, 2-3 ਥੱਪੜ ਉਸਨੇ ਕੁਬਜਾਂ ਦੀ ਪਿੱਠ ਵਿੱਚ ਜੜ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਲੋਹੇ ਲਾਖੀ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ, ਰੰਡੀਏ ਅੱਖਾਂ ਫੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਈ। ਪੋਛਣ ਉੱਤੋਂ ਚਿੱਕੜ ਦੇ ਦਾਗ ਪੂੰਝਦੀ ਮਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ, ਖਾਸ ਮਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣੀ ਚੁੜੇਲ, ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਲੱਕ ਲੱਕ ਚਿੱਕੜ ਥੱਪ ਕੇ ਆਵੜਦੀਏ। ਉੱਧਰ ਕੁਬਜਾਂ ਅਜੇ ਤੋੜੀ ਪਿੱਠ ਨੂੰ ਮਲ ਹੀ ਰਹੀ ਸੀ ਤੇ ਉਸਨੂੰ ਫਿਕਰ ਸੀ ਕਿ ਕਿਤੇ ਹੋਰ 2-4 ਨਾ ਪੈ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹ ਦੁਬਕ ਕੇ ਘਰ ਦੀ ਇੱਕ ਨੁੱਕਰੇ ਜਾ ਖੜੋਤੀ। ਮੇਰੀ ਵਿਚਕਾਰਲੀ ਭੈਣ ਨੇ ਕੁਬਜਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਕੁਬਜਾਂ ਜਰਾ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਟਰੰਕ ਵਿੱਚੋਂ ਮੇਰੀਆਂ ਝੁਮਕਿਆਂ ਦੀ ਜੋੜੀ ਤਾਂ ਕੱਢ ਲਿਆਈ, ਛੇਤੀ ਲਿਆ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲੈ ਚੱਲਾਂਗੀ। ਲੈ ਚੱਲਾਂਗੀ ਸੁਣਦਿਆਂ ਹੀ ਕੁਬਜਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਦੀ ਸਾਰੀ ਪੀੜ ਭੁੱਲ ਗਈ ਤੇ ਉਹ ਛੇਤੀ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਭੈਣ ਦੇ ਝੁਮਕੇ ਲਿਆਈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਂਝ ਹੀ ਉਹ ਬੜੀ ਫੁਰਤੀਲੀ ਸੀ, ਇਸ ਉੱਤੇ ਦਾਵਤ ਖਾਣ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ। ਉਸਨੇ ਝਟਪਟ ਆਪਣੀ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਦੇ ਬਟੂਏ ਕੋਲ ਪਈ ਹੋਈ ਸਾਬਣਦਾਨੀ ਚੁੱਕੀ ਤੇ ਗੁਸਲਖਾਨੇ ਵੱਲ ਦੌੜ ਗਈ। ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਨੇ ਕੜਕ ਕੇ ਕਿਹਾ, ਕੁਬਜਾਂ ਰੱਖ ਦੇ ਮੇਰੀ ਸਾਬਣਦਾਨੀ। ਕੁਬਜਾਂ ਰੁਕੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਹੁਣੇ ਲਿਆਈ ਕਹਿ ਕੇ ਤੁਰ ਗਈ, ਪਰ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਨੇ ਇੱਕੋ ਛਲਾਂਗ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਦਾ ਰਾਹ ਰੋਕ ਲਿਆ ਤੇ ਸਾਬਣਦਾਨੀ ਉਸਦੇ ਹੱਥੋਂ ਖੋਹ ਕੇ ਬੋਲੀ, ਕੱਪੜੇ ਧੋਣ ਵਾਲਾ ਸਾਬਣ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਏ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਧੋਂਦਿਆਂ ਕਿਤੇ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਛਿੱਲਿਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ? ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੁਬਜਾਂ ਵਿਚਾਰੀ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਨਾ ਖੁੱਲ੍ਹੀ, ਪਰ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਕੱਪੜੇ ਧੋਣ ਵਾਲੇ ਸਾਬਣ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਧੋਵਾਂ ਕਿਉਂ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਰੰਗ ਰੂਪ ਤੇ ਇਤਨਾ ਮਾਣ ਹੈ? ਸਾਬਣ ਹੱਥੋਂ ਖੁਸਦਿਆਂ ਹੀ ਕੁਬਜਾਂ ਦਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੂੰਹ ਫੁਲਾ ਕੇ ਉਹ ਇੱਕ ਨੁੱਕਰੇ ਜਾ ਬੈਠੀ। ਦਾਵਤ ਤੇ ਜਾਣ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਉਸਨੇ ਇਰਾਦਾ ਹੀ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਕਰੜੀ ਚੋਟ ਲੱਗੀ। ਮੇਰੀ ਖੁਆਹਿਸ਼ ਤਾਂ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਵੱਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਮਾਂ ਉਸਨੂੰ ਮਨਾ ਮਨੂ ਕੇ ਪਿਆਰ ਪੁਚਕਾਰ ਨਾਲ ਲੈ ਚੱਲਣਗੀਆਂ, ਪਰ ਜਦ ਕੁਬਜਾਂ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤੇ ਬਿਨਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਸੱਜ ਸਜਾ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਖੜੋਤੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਕਿਉਂ ਮਾਂ ਜੀ, ਕੁਬਜਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ? ਪਰ ਮੇਰੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਸਾਰੇ ਵਾਰੋ ਵਾਰੀ
पौड़ियां उतरन लग पए। भाई दूज दा त्योहार सी ते मैं सां चौहां भैणां दा इको एक वीर। सवेरे उठदिया ही घर विच टिक्के दी तैयारी शुरू हो गई। मैं अज बड़ा खुश सां क्योंकि यह अज दी सारी चहल पहल केवल मेरी ही खातर सी। सब तो पहला मैनू इशनान कराया जान लग पया जिस उत्ते सारियां भैणां आपो अपनी सुचजता दर्शाउण दी कोशिश करन लगियां। कोई मेरे पैर रगड़ के साफ कर दी, कोई पिंडे ते वटना मलन लगी। ते इस सब कासे विच एक गल मैनू बड़ी खड़क रही सी, ए सी विचारी कुबजां दी तरसयोग हालत। उस दी भी चाह सी कि अपनियां भैणां वांग मेरा कोई ना कोई काम करे। वह भी तो अपने वीर दी भैण सी, पर ज्यों ही ओह किसी काम वल हथ बधाउण लगती अगल वांडे ही दूजियां भैणां उस काम नू सांभ लैंदियां। विचारी कुबजां मूँह तकदी रह जांदी ते फिर मूँह फुला के दूर जा खलौंदी। मैं चाहुंदा सां कि वह भी मेरी कुछ खातर करे ते इसे ख्याल नाल मैं पानी गर्म करन दी ड्यूटी उस दे जिम्मे लाई, पर इस विच भी विचारी नू निरादर ही पल्ले पिया। गलती मेरी ही सी कि जिसने इतना भी ना सोचा कि इयाणी बालड़ी पासों अग कीकण बलेगी। सो उही गल हुई। अपने वल्लों कुबजा ने बथेरी कोशिश की, पर फिर भी धुएं नाल सारा घर भर गया। जिस दे नतीजे वजों इधरों तां मां ने उस दे दो कु थप्पड़ जड़ दिते ते उधर भैणां ने तनोड़े कसने शुरू कर दिते। आई वड्डी दानी जीकण हुणे ही अग बाल लवेगी, रोंदी सुचज्जां नू। मुकदी गल अज सवेर तों शाम तक विचारी नाल इहो ही कुछ हुंदा रहा। तिन्ने भैणां जिवें हथ धो के अज मेरे ते उस दे पिछे पईआं होईआं सन। मैनू तां उह छड्डण दा नां ही नहीं सन लै रहीआं अते उसनू मेरे नेड़े तेड़े भी फड़क नहीं सन दे रहीआं। शाम नू जद बाऊ जी घर आए तां कुबजां उठ के विहड़े विच जा खड़ोती। मैं बाऊ जी ते मां जी असीं तिन्ने बैठक विच बैठ के सभना चीज़ां दे हिस्से कर रहे सां जिहड़ियां भैणां नू मेरी आरती उतारण वेले मिलनियां सन। बाऊ जी ने तीन वधिया साड़ियां मैनू फड़ा के कहा, तिन्ना वड्डियां भैणां नू एक एक दे दई। मेरे दिल नू बड़ा दुख होया कि कुबजां नू देण लई उत्थे कुछ भी नहीं सी। कि अज बाऊ जी भी कुबजां नू भुल गए? इसे वेले बाऊ जी दे दफ्तर दा चपड़ा सी छोटा जिहा बंडल लैके आ पहुंचया। बंडल खोलदिया ही पिता जी ने मैनू पुछया, रमेश यह किस नू दिता जाएगा? खुशी नाल मेरा दिल नच उठया। कुबजां नू? क्यों बाऊ जी, ठीक है ना मेरा ख्याल? बाऊ जी कुछ गंभीर हो गए। कुछ चिर वह मेरे वल तकदे रहे, फिर बोले, रमेश तू भी होरां वांग उस विचारी नू कुबजां कहन लग पिया है? भुल गया बाऊ जी, मैं खुशी नाल गदगद हो के कहा, निक्की वेनू नू। गुलाबी रंग की खालस साड़ी सी ए, पर मां नू शायद बाऊ जी की चोण पसंद ना आई। वह बोली, एडी वधिया साड़ी सिर मारनी है उन्हें, दोहां दिनां विच नास मार छड़ेगी। बाऊ जी शांत भाव विच बोले, कोई गल नहीं। इस उत्ते मां ने एक होर टुचर डाही, ते वड्डियां ना चीकण गियां। मैं वधिया कपड़ियां विच सज के चौंकी ते बैठ गया। कुबजां नू जो कुछ देना सी वह सब मैं इसे चौंकी थले लुको लिया होया सी। वह परले बरांडे विच डिडो लक्की जही हुई खड़ी सी। उसनू पता सी कि सवेर तो जिहड़ियां तिन्ने उसका निरादर कर रही सन उन्होंने हुण कदों घट गुजारनी है। वड्डियां भैणां ने अज सारी दिहाड़ी एहो महारनी छोही रखी सी, रमेश मैनू ओह चीज़ दई, मैं निरी साड़ी नहीं हूँ लैनी, मेरे मेचे दियां वंगा भी। पर मेरी निक्की वेनू शायद यही सुखना सुखदी रही कि आरती उतारन वेले उसनू कुछ ना कहा जावे। आरती दा वेला हो गया, तिन्ने भैणां छणकदियां मणकदियां आईयां ते वारो वारी मेरी आरती उतारन लगियां। तिन्ना ने ही आरती उतार के मैनू टिक्का लाया ते फिर आपो अपनी साड़ी गजरियां दी एक एक जोड़ी ते उत्ते पंज पंज रुपए रोकड़ लैके लांभे होईयां। विचारी कुबजां नू जद किसे ने ना सद्दिया तां मैं ही उसनू पुकारिया, वेणू तू भी आ जा। आरती करन वेले उस दियां पतलियां सांबलियां वाहां कंब रहीयां सन। फिर उसने केसर वाली कटोरी विच्चों अंगूठा डोब के मैनू तिलक लगाया। इस वेले मैं चौकी हेठों ओह चमचम करदी गुलाबी साड़ी कढ़ी जिस उत्ते वधिया गजरियां दी जोड़ी ते पंजा रुपयां दा एक नोट रख्या होया सी। इह सब कुछ मैं थाली विच रख के उस दे अगे कर दिता। जद इन्हां चीज़ां वल उहदी नज़र पई तां उह हक्की बक्की रह गई।
उहदे चेहरे दे भाव जिवें मैनूं पुछ रहे सन कि यह सब चीज़ां मेरे लई ने, ते इह चीज़ां थाली चों चुकन वेले उसदे हथ होर भी वधेरे कंबन लग पए, जिवें उह पुछ रही सी कि वीर मैं तैनूं इतनी प्यारी हाँ। उसे रात दा जिक्र है, असीं सारे जने घर दी उपरली छत ते बैठे ताश खेड रहे सां। त्यौहार दी रात सी, मेरियां सारियां भैणां नवें नवें कपड़ियां विच सजियां बैठियां सन। ज्यों ही सब तों वड्डी भैण दी साड़ी ते मेरी नज़र पई, गुस्से नाल मेरा दिल तक तक करन लग पिया। इह तां मैं कुबजां नूं दित्ती सी उही गुलाबी साड़ी, खेड दा स्वाद जांदा रहा। उपरों थली मैं कई बाजियां हार गया। वड्डी भैण जिहड़ी खेड विच मेरी जोटीदार सी खिज के बोली, रमेश तेरा ध्यान कित्थे है, इतने पत्ते हुंदियां भी तू बाजी हार दित्ती है, मेरे सिर पीड़ हो रही है भैणे। कह के मैं सौण दे पज उठ खड़ोता ते उह तिन्ने मेरी थां एक होर कुड़ी नूं बिठा के खेडन लग पईआं। काले काले कदमी मैं हेठां उतरिया। मैनूं पता सी कुबजां इस वेले कित्थे होवेगी, भांडियां दे ढेर विचाले। क्यों बेणू, प्यार भरे दाबे नाल मैं भांडे मांजदी नूं पुछिआ, उह साड़ी कित्थे है, केड़ी वीरे, जिहड़ी तूं दित्ती सी? आहो उही, उह तां मैं वड्डी भैण नूं दे छड्डी है। पर क्यों, उह जो कहिंदी सी, की कहिंदी सी? उह कहिंदी सी काले रंग उत्ते गुलाबी साड़ी भैड़ी लगदी है, फोट झली ना होवे ते फिर तूं उसनूं दे दित्ती? उसने मेरा मूँह जो चुम्मिया सी, ते मैं वेख्या कि उसदे चेहरे उत्ते रंज जां परछावे दी थां खुशी ते उमंग दियां रेखावां उगड़दियां आउंदियां सन। मैं उहनूं कुछ होर ना आख सकिया, केवल अपने दिल विच सोच रहा सां, सौदा किस नूं सस्ता पिया है। एक पासे वड्डी भैण नूं वधिया साड़ी बदले अणभौंदा चेहरा चुम्मना पिया, ते दूजे पासे निक्की नूं साड़ी बदले किसे दा सच्चा के झूठा चुम्मण मिलिया। आखिर मैं इस नतीजे ते पुज्जा कि निश्चय ही कुबजां लई इह सौदा नफेवंद सी। वड्डी भैण नूं साड़ियां दी कोई घाट नहीं, पर बेचारी उहनूं एक सहकवां चुम्मण उस लई शायद इतना वडमुल्ला सी, जिस बदले एक छड अनेकां साड़ियां उह हसती हसती दे सकदी सी। शुक्रिया।